नमाजें अपनी पक्की करें। आई नो इट्स टफ। अल्लाह ताला फरमाते हैं वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन। नमाज पढ़ना हर बंदे की बस की बात नहीं है। ये वही लोग पढ़ते हैं जो खशियत रखते हैं, जिनका रिलेशन अपने रब से बहुत स्ट्रांग है। तो अल्लाह ताला के साथ अपना रिलेशन स्ट्रांग करें। अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह। ए ईमान वालो, अल्लाह ताला से हेल्प तलब करो दो चीजों से, सब्र के साथ और नमाज के साथ। तो पता ये चला जो बंदा नमाज पढ़ता है तो उसके अंदर ठहराव आ जाता है, उसके अंदर सब्र आ जाता है, इस्तकामत आ जाती है। इन्नल्लाह मअस साबिरीन। और जो सब्र करते हैं ये जान ले अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। और ये वो लोग हैं, वो खुश नसीब हैं, अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबह क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये वो खुश नसीब हैं जब भी कोई मुसीबत इन पर आ पड़ती है ये कहते हैं हम अल्लाह ही के हैं और अल्लाह ही की